पिंक खूब कलर्स है यहाँ पे, बहुत मस्त। Oh Hamdam, soyore. Oh Chania, soyore. Oh Chania, sham. We kiss and joy, about sham. Oh Hamdam, soyore. Oh Chania, soyore. दिस इज हॉन ओके प्लीज फेस्टिवल 2018 और यहाँ पे बहुत सारी वैरायटीज हैं खाने पीने की। मेरा फोन खराब हो गया है, मांग मांग के काम कर रही हूँ मैं, मेरा पता नहीं एंट्री मारती मेरा फोन खराब हो गया। अभी देख रही हूँ, सेटअप कर रही हूँ उसका। फिलहाल दिस इज ऑल द फूड वी वांट एंड ऑल द फूड वी कैन गेट। अभी हम और कहीं जाएंगे और आपको दिखाएंगे। हॉर्न ओके प्लीज फेस्टिवल डे 1 16 नवंबर। हम आए हैं हॉर्न ओके फूड फेस्टिवल। मेरा पुराना इंट्रो खराब हो गया तो मैं नया इंट्रो बना रही हूँ और ये है हमारा प्यारा हॉर्न ओके फूड फेस्टिवल डे 1 16 नवंबर। और आप सभी जाए, होपफुली मैं जल्दी से वीडियो की एडिटिंग करूँगा, फटाफट डालूँ। और कीप वॉचिंग एंड शेयरिंग माई इंस्टाग्राम पेज एंड माई यूट्यूब पेज एंड माई ट्विटर पेज। दिस गर्ल इज फूडी फॉरएवर। लड़की आई है बैंगलोर से, आज इसका पहला दिन है, कल रात में आई है और मैं आज उठा के इसको यहाँ पे लेके आ गई हूँ क्योंकि आना ही पड़ा फूड लवर फूड कॉर्न। और अभी हम यहाँ बैठे हुए हैं और बहुत वेट कर रहे हैं कि और क्या क्या खाएंगे और वैराइटीज देख रहे हैं। यहाँ बहुत सारी वैरायटी है, मोमोलैंड है, कबाब फैक्ट्री है, कबाब की वैराइटीज है, जो वॉफल्स की बहुत वैराइटीज है, आइसक्रीम की वैराइटीज है। और अब हम देखेंगे और क्या क्या खाने वाले हैं। बाय बाय। अब हम जा रहे हैं मोमोज लैंड की तरफ। यहाँ पे बहुत सुंदर खाने की चीजें हैं और मेरा फोन थोड़ा कचरा हो गया है, मैं कुछ नहीं कर सकती इस चीज का। तो फिलहाल अभी हम मोमो लैंड की तरफ जा रहे हैं और ये था सुंदर सा मोमो लैंड। ओसी तो जब तक हम लोग अपने सुशी की वेट कर रहे हैं तब तक मैं और चीज़ आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं एंड आई एम सो इरिटेटेड कि मेरा फ़ोन नहीं चल रहा है और मैं दूसरा फ़ोन लेके घूम रही हूँ। मैं इतनी सारी चीज़ें लेके आई थी बट क्या कर सकते हैं, इसको बोलते हैं एंड में धोखा खाना। लुक एट द ब्यूटी यार, इन्होंने मतलब चाइना टाउन बना रखा है तो इसको ऐसे स्टैंडर्ड्स के साथ एकदम सुंदर सा ऑथेंटिक बना रखा है। ओह कराटे चिकन, बॉक्स एंड पैन, इधर ट्राई मारते हैं। ओके ओके, टोन कब तक आएंगे? 2-3 hours. That is buckwheat noodle. नहीं ना हमें उडोन खाना था, बकवीट नहीं खाना।
चिली फ्राइड फिश करी है। Let's see कैसी जाती है वो। Famous burnout food truck. Going to have chimichanga of burnout. Hunger game ends here. ब्यूटी देखो यहाँ की, इतनी सुंदर कलर्स हैं। मुझे तो तेरी बार बार बंटाबार खुशी हो रही मुझे यहाँ पे फाइनली मेरा आना हो पाया। अब देखते हैं यहाँ पे और जाके खाते हैं फ्रूट साइड से खाएंगे, देखते हैं क्या क्या खाएंगे। भाई को बच्चों का भी कलरफुल नहीं दिखेगा। फेस्टिवल में और अभी हम जा रहे हैं, पता नहीं कोई तो कहीं जा रहे हैं और यहाँ बहुत सुंदर सुंदर हो रखा है। मैं आपको दिखाती हूँ। Look at this pretty thing। ये हमारी सुंदर सुंदर, ये मेरी बेवकूफ और ये हमारी सुंदर सुंदर जगह है। पता नहीं अब हम कहाँ जा रहे हैं, हम किसी गली जा रहे हैं, अपना कोई ठिकाना। ओहो हो, गाने बहुत अच्छे बज रहे हैं। प्लीज़ आप लोग कल परसों में आओ। अगर मैं कल परसों तक में ना डाल पाऊँ तो अगले साल आना, अगर बाई चांस जो भी हो। दिस इज प्रिटी। हम खा रहे हैं यहाँ कोई वॉफल्स की एक छोटी सी शॉप है। और ये है और ये है एक सुंदर सा जगह जो हम यहाँ घूम रहे हैं। और ये है सारा का सारा हॉर्ड ओके ब्रीज फेस्टिवल और कितना कलरफुल सा है ये। एंड ये है रिफ्लेक्शन जूस बार का। ओह, सिर्फ 99 रुपीज़ में सब कुछ, 99 रुपीज़ का है सब कुछ। कबाब गली। एंड यहाँ पे बहुत सुंदर तो बोलूँगी नहीं मैं, बहुत ही वैरायटी के कबाब्स हैं और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और ये जो खुशबू है ये मेरी नाक में अच्छी तरह से जा रही है और मुझे मन कर रहा है कि मैं कुछ और खाऊं। और मैंने यहाँ पे देखा था आते हुए कि यहाँ पर है एक लखनऊ टुंडे कबाबी, तो अब हम वहाँ पे जा रहे हैं, लखनऊ टुंडे कबाबी। अब हम जा रहे हैं यहाँ के लखनऊ टुंडे कबाबी और हम पहुँच गए अपने लखनऊ टुंडे कबाबी पे। मैंने लखनऊ में खाया था एक बार टुंडे कबाब और बहुत अच्छे निकले थे। आई होप कि वहाँ पे बहुत अच्छे हो, और यहाँ पे तो है ही, ट्राई मारने के लिए चलो। और ये है टुंडे कबाबी का मेन्यू और ये रहा हम क्या खाने जा रहे हैं अभी, अब हम डिसाइड करेंगे। हमारा चिकन गलौटी कबाब, दिस इज आवर चिकन गलौटी कबाब। सुंदर सुंदर, अति सुंदर, बहुत सुंदर बहुत सुंदर। ये हमने इनमें से लिया है चिकन गलौटी कबाब विद नो रुमाली रोटी बिकॉज वी डोंट वांट टू डिस्ट्रॉय द कबाब बाय ईटिंग रुमाली रोटी, बिकॉज अभी हमें मन नहीं कर रहा। अभी हमें मन कर रहा है कि अभी हम सिर्फ स्टार्टर्स खाएं। एंड दिस इज
आई थिंक द शॉपिंग गली, आई डोंट नो द प्योर नेम, अच्छी तरह से मुझे नाम नहीं पता, बट यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं जो हम खरीद सकते हैं। और मैं एक्चुअली मैं हर बार बोलना चाहूँगी कि ये कितना कलरफुल है यार। हम आ गए हैं अभी शॉपिंग गली, शॉपिंग गली ही है और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। और हम बता देखो कि कितना अलग ही माहौल क्रिएट कर रखा है। और मैं कहते बच्ची तो अब मैं वापस फ्रंट कैमरा से बैक कैमरा पे आ जाऊँगी। अब हम कर रहे हैं प्योर शॉपिंग। इसके अंदर में बहुत सारी ज्वेलरी है, सिल्वर, अभी तक मैंने देखा सिल्वर ज्वेलरी, और मैंने देखी प्रिंटेड शर्ट्स, और ये ग्लेयर्स, और ये सुंदर सुंदर इयररिंग्स जो कि बहुत बड़े बड़े हैं। Good vibes. चलो, ये कैंडी स्टोर Galbas. Feminist stuff, fuck. Original Genghis stuff. Oh, this is nice. Hello. हम खाने जा रहे हैं आंटी फंक्स, और आई वंडर कि आप लोग को मेरी आवाज़ आ रही होगी क्योंकि बहुत तेज यहाँ पे गाना बज रहा है। और हम ये ना आंटी फंक्स का मेन्यू उल्टा आ रहा होगा, लैटरिन वर्जन है। अब मैं स्टार्ट करती हूँ, बट मुझे अच्छा लग रहा है। हमने बर्मीज काउसवी ऑर्डर करा है, और ऑर्डर करा है बर्मीज काउसवी, और ये ऐसा कुछ था। वहाँ से जो ये वाला ट्राई करते हैं, कुछ अलग सा लग रहा है। सुंदरता के चक्कर में हमने खाना ऑर्डर करा है, देखते हैं। कुछ कोकोनट का वो बोल रहे हैं, लेट्स ट्राई क्या है। ऑर्डर करिए कैलिफोर्निया नॉन वेज। ये इसमें क्रैब है, और ये ऊपर से जो डले हुए हैं ये आई थिंक कैवियर्स है, ये बहुत फेमस है। लुक एट दिस ब्यूटी है, तो सुंदर सुशीज की वैरायटीज देखो। That's happening right there, and the first 200. अलविदा। और जहाँ तक देखा जाए खूब मज़ा आया, खूब खाया, खूब मस्ती मारी, खूब इंजॉय करा। और लिटरली बोल रही हूँ, सबको आना चाहिए, खूब मज़ा करना चाहिए। ये पीछे हमारा लैटिन वर्जन में जो मुझे समझ में नहीं आ रहा क्या लिखा हुआ है, मैं बता नहीं पाऊँगी आपको, वीडियो बंद करने के बाद ही बता पाऊँगी। तो फिलहाल कीप वॉचिंग एंड शेयरिंग, दिस गर्ल इज़ फूडी फॉरएवर। लाइक ऑन इंस्टाग्राम, शेयर ऑन इंस्टाग्राम, ऑन व्हाट्सएप, सॉरी व्हाट्सएप पे तो लाइक ऑन इंस्टाग्राम, शेयर ऑन इंस्टाग्राम, और फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब। थैंक यू। अच्छा, तो हम चलते हैं हॉर्न के पीस फेस्टिवल से। पानी टपका ना बारिश तो नहीं।